हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके लिए फिर से एक नई ट्रिक्स और लेके आई हूँ। आज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स है फ्रेंड्स। सीज़न बदल रहा है, ठंड के मौसम आ चुके हैं। अब सीज़न बदलने के साथ साथ सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार भी शुरू हो जाते हैं। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल काढ़ा लेके आई हूँ जिसका फ़ायदा आपको तुरंत होगा। और हम सबसे अच्छी बात है कि घर के किचन में ही जितने सामान है उसी से हम ये काढ़ा बनाएंगे और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हम एक पैन लेंगे। पैन में हम डालेंगे 1 गिलास पानी। हम 1 गिलास पानी भर के मैंने डाल दिया है। अब हम गैस को कर देंगे ऑन और हम इसे थोड़ा गर्म होने देंगे। फ्रेंड्स, अब ये गर्म हो चुका है तो अब मैं इसमें कुछ सामान डालूंगी जो आपको घर के किचन में बहुत ही आसानी से अवेलेबल होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। और हम इसे लो फ्लेम पे डाल देंगे क्योंकि हमें ये काढ़ा लो फ्लेम पे ही बनाना है। तो मैंने गैस को लो फ्लेम पे डाल दिया। अब हम इसमें डालेंगे 4 लौंग। ये आपके कफ को ठीक कर देगा और ये खांसी को भी ठीक करता है। इसमें हम डालेंगे 5 से 7 काली मिर्च कूट के डालेंगे। ये हमारे सर्दी जुकाम के लिए है। ये बहुत अच्छा काम सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए है। अब हम इसमें डालेंगे 2 से 3 छोटे साइज के दालचीनी, जो सर्दी जुकाम में आपका सिर दर्द होता है वो उसको ठीक करने के लिए है। इसके डालते के साथ ये इसमें डालेंगे हम। और अब इसमें हम डाल देंगे 7 से 8 तुलसी के पत्ते, जो हर काढ़ा में यूज होता है। ये एंटी बैक्टीरियल होता है फ्रेंड्स। आपके सर्दी खांसी में जो बैक्टीरिया हो जाता है वो इसे खत्म कर देगा। हाफ टी स्पून हम डालेंगे अजवाइन। फ्रेंड्स, ये अजवाइन है सर्दी खांसी में जो बलगम आपके सीने में और गले में जमा हो जाता है उस बलगम को ठीक करने के काम में आएगा अजवाइन। और हम डालेंगे 2 इंच का अदरक, जो मैंने कद्दूकस कर लिया है या फिर मैंने इसे कूट के मैंने डाला है ताकि इसका रस बहुत अच्छे से इसके साथ मिल जाए। ये आपके शरीर का दर्द ठीक करेगा। जो आपको सर्दी, खांसी और बुखार के टाइम में आपके शरीर में जो दर्द होता है वो अदरक की वजह से ठीक हो जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे 1 छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर। फ्रेंड्स, ये भी एंटीबैक्टीरियल होता है जो बैक्टीरिया को खत्म करने के काम आएगा। और सारे चीजों को हम धीमी आंच पे उबालेंगे ताकि इसके बेनिफिट सारे पानी के साथ मिल जाए। अब फ्रेंड्स हम डालेंगे 2 इलायची। फ्रेंड्स, इलायची आपका बुखार उतारने के काम आएगा। जो सर्दी खांसी के टाइम में आपके बॉडी में दर्द होता है, साथ में बुखार हो जाता है, वो इलायची की वजह से आपका बुखार उतर जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे 1 छोटी चम्मच का काला नमक। फ्रेंड्स, अब काला नमक ज़्यादा फायदेमंद होता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप सफ़ेद नमक भी यूज़ कर सकते हैं। और हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच गुड़। फ्रेंड्स, गुड़ से भी बहुत बेनिफिट्स होते हैं। अगर आपके पास पुराना गुड़ है तो वो ज़्यादा फायदेमंद होगा। और आप फ्रेंड्स इसे गुड़ ही यूज़ करें, चीनी यूज़ ना करें। तो आप ये काढ़े को हम अब धीमी आंच करके अब 1 गिलास से आधा गिलास होने तक हम इसे लगातार उबालते रहेंगे। हमने 1 गिलास पानी डाला है, वो आधा गिलास पानी जब तक नहीं रह जाता है तब तक हम इसे लगातार उबालेंगे और वो भी धीमी आंच पे। फ्रेंड्स, आपने देखा कि इसमें जितनी भी चीज़ें हमने डाली है सब घर में बहुत आसानी से अवेलेबल होता है और ये बहुत फ़ायदेमंद काढ़ा है। फ्रेंड्स, ये इसका फ़ायदा आपको 1 दिन में ही पता चलने लगेगा। अगर आपको सर्दी, खांसी, बुखार, कफ हो गया है तो ये काढ़ा बनाइए और इसे यूज़ कीजिए। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात है कि आप इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। अब आपको कोई भी दवाई खाने की ज़रूरत नहीं है। अब आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कि ये अब हमारा आधा ही रह गया है। अब हमारा पानी आधा जल के हो गया है। तो अब हम इसे ठंडा कर लेंगे और उसके बाद हम इसे छान लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से छान लिया है। तो फ्रेंड्स,
आपका काढ़ा तैयार है। अब हम इसे किस तरीके से ले सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर, 1 चम्मच रात में दें। और अगर कोई बड़े इसे ले रहे हैं तो आप 2 चम्मच काढ़ा सुबह, दोपहर और शाम में लें। और फ्रेंड्स, इस काढ़े को पीने के बाद आप आधे घंटे तक ना कुछ पी सकते हैं ना कुछ खा सकते हैं। आधे घंटे के बाद ही कुछ खाए पिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये ठंड बहुत आराम से आपका निकल जाएगा बिना सर्दी खांसी और बुखार के और कफ के। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये ट्रिक्स पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो हमें लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तो जरूर टैप करें ताकि इसी तरीके से नई, इजी और आसान ट्रिक्स हम आपके लिए हमेशा लाते रहें। धन्यवाद।